Okay, so we'll start with new set of question, and let us start with the first question from this set. An infinitely long conductor is bent into the shape as shown in the figure. It carries a current of I ampere and the radius of the circular loop is R meter. Then the magnetic induction at its center will be. हमारे पास एक infinitely long wire था, infinitely long wire. It is carrying current I. इसको हमने एक shape दे दिया, which is shown in the figure. So you are giving it a shape something like this. Okay. Now the current is I. First of all, आपको ये समझना है, आपको कहां पे पूछा है फील्ड? सेंटर ऑफ द लूप, मतलब ओवर हियर एट पॉइंट ओ. रेडियस इज आर. तो इस कंडक्टर को यू हैव टू इमेजिन एज टू सेपरेट कंडक्टर्स. तो दिस डायग्राम यू कैन ड्रॉ लाइक समथिंग लाइक दिस. एक सर्कल एंड वन स्ट्रेट लाइन. सो यू हैव अ स्ट्रेट कंडक्टर, कंडक्टर नंबर वन, and other circular, that is conductor number 2. Then definitely center se is conductor number 1, straight wire ka distance ho jayega r, aur circular loop ka bhi radius hai r. Ye current I hai, so current I is going something like this. Now you will say, how can I treat a conductor like a circle when it is not a circle but it is approximately a circle? Kyunki aapko angle diya hai kya? Nahi. अगर आपको एंगल दिया होता, अगर मान लो ऐसा बताया होता कि लेट अस से ऐसा बताया होता कि ये एंगल 45 डिग्री, हाँ तो फिर आप सिर्फ इतना ही एंगल कंसीडर करते. तो यू रिमेम्बर, डू यू रिमेम्बर, आपको ये याद है क्या? आपको ये याद होना चाहिए कि अगर एक आर्क है, इफ यू हैव आर्क हैविंग करंट, तो उस आर्क का अगर आपको एंगल दिया हो, अगर आपको याद होगा ऐसा क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है, इफ यू नो एंगल मेड बाय द आर्क एट द सेंटर, मैग्नेटिक इंडक्शन इज म्यू जीरो बाय 4 पाई आई बाय आर इनटू एंगल. करेक्ट? डिड दे गिव यू एंगल? नो. सो यू डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन बट टू टेक दिस पार्ट नंबर 2 एज सर्कल. कंप्लीट सर्कल लेना ही पड़ेगा, नहीं तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा. सो कंडक्टर नंबर 2 इज अ सर्कल, कंडक्टर नंबर 1 इज अ स्ट्रेट वायर, बोथ कैरिंग सेम करंट आई. तो केस 1, केस 1 इज वायर. ओके, अब वायर में दिस इज अ लॉन्ग स्ट्रेट वायर, इनफिनिटली लॉन्ग वायर. इस केस में आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है म्यू जीरो बाय 4 पाई टू आई बाय आर. दिस इज द फॉर्मूला. याद है क्या? इन्फिनिटी लॉन्ग वायर, यू हैव अ पॉइंट पी एट अ डिस्टेंस ए, मैग्नेटिक इंडक्शन इज म्यू जीरो बाय 4 पाई टू आई बाय ए. यहाँ पे ए की जगह पे आर, क्योंकि वायर का डिस्टेंस सेंटर, कहाँ फाइंड करना है? फील्ड सेंटर पे. सेंटर से वायर का डिस्टेंस कितना है? आर है, दैट इज वाई. So, if you're not able to imagine, I will just put it over here. It is something like this. This is straight and this is R. So, something like this. Okay, good. R. Then, one piece of advice. Jabhi bhi aap magnetic field find karoge, usi time pe direction nikal lo. Right hand thumb rule. Imagine this long straight wire to be held in your right hand with thumb outstretched and fingers curled. If thumb give you direction of current, fingers, so magnetic field is coming outside. Outside matlab a dot over here. Good. Then ab second part ka reh gaya, case 2. Case 2 mein you have this circle. So the current is flowing through circle. Do you remember magnetic field due to circular wire was mu zero by 4 pi? Likhoge? Likho. Aise directly 2 likhke hota hai,
I by R into theta. But theta here is 2 pi, क्योंकि circle complete है, तो यहाँ पे आप लिखोगे 2 pi. This is 2 pi. ये 1 जा और ये 2 जा. तो B2 equal to mu 0 by 2 I by R. Correct? And again, right hand thumb rule. Imagine your right hand, right? Fingers curled and thumb outstretched. If the curled fingers give you direction of current, then the thumb gives you direction of. अब यहाँ पे clockwise current है, right? तो clockwise current है तो field is inside. Inside मतलब cross. Right. Good. Good. Then there is a small issue. That is, क्या करोगे अब? कौन सा बड़ा, कौन सा छोटा? You have to see. You have to compare कौन सा बड़ा and कौन सा छोटा, क्योंकि दो वेक्टर है. Magnetic fields are vectors. So vectors का direction अगर same हुआ तो addition, और अगर opposite हुआ तो subtraction. और subtract करते वक्त आपको देखना पड़ता है कि कौन सा वेक्टर बड़ा, कौन सा वेक्टर छोटा. तो एक काम करो, ये मत लिखो, इसको कैंसल नहीं करना. इसको कैंसल नहीं करने से आपका एक फायदा हो रहा है यहाँ पे. What you can see is mu 0 by 4 pi 2 i by r, mu 0 by 4 pi 2 i by r, right? ये है b1, और b1 को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो pi से. Pi is greater than 1, मतलब b2 is greater than b1. मतलब आपको समझ में आ गया कि कौन सा बड़ा, कौन सा बड़ा? b2. और b2 का डायरेक्शन क्रॉस. तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जब निकालोगे तो b2 माइनस b1 करोगे, सो दैट इज इक्वल टू म्यू 0 बाय 4 पाई i बाय r, और ये 2 पाई माइनस म्यू 0 बाय 4 पाई 2i बाय r. 2i बाय r. गुड. देन म्यू 0 बाय 4 पाई 2i by r common, so you will write here mu 0 by 4 pi 2i by r common pi minus 1 pi minus 1. So ye mil gaya aapko option number b, mu 0 by 4 pi 2i by r pi minus 1. Next question. Good. In the figure shown, there are two semicircles of radii R1 and R2, in which a current I is flowing. The magnetic induction at the center O will be. So, अगर आपको याद होगा, first of all, ये part one है, इसको part two बोलना है, आपकी मर्जी, मैं part one बोलूँगा, part two, part three and part four. तो सबसे पहले, if you remember, मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास एक long straight wire है और अगर उस लाइन के ही डायरेक्शन में एक पॉइंट है P, वहां पे फील्ड निकालना है तो जीरो. तो व्हेन द पॉइंट वेयर यू वांट टू फाइंड आउट फील्ड इज इन द डायरेक्शन इन द लाइन ऑफ द करंट, देन फील्ड इज जीरो. क्यों? क्योंकि बायोट सावर्ट लॉ आपको क्या बताता है? बायोट सावर्ट लॉ बताता है कि dB इज म्यू 0 बाय 4 पाई I dl sin थीटा बाय R square. अगर यही P point यहाँ पे होता तो फिर मैं ऐसा line join करता, ये element लेता और फिर angle बनता 90, फिर मैं बोलता sin 91. But point कहाँ पे है? यहाँ पे. तो इसके center से यहाँ तक line draw की angle कितना बना? Zero. What is sin zero? Zero. तो याद रखना, if there is a point along the line of the current, then magnetic field due to this straight part is zero. Matlab definitely now you see part number 2 or part number 4 will contribute nothing. So yahan pe pehle hi aapko pata hona chahiye that b2 and b4 equal to zero. Ab b1 due to part 1 ye semi circle hai. Abhi abhi aapne dekha circle ke liye mu 0 by 4 pi i by r theta, theta 2 pi था. यहाँ पे सेमी सर्कल के लिए
थीटा विल बी पाई, नॉट पाई बाय टू, पाई म्यू जीरो बाय फोर पाई आई बाय आर टू। पहले पार्ट का रेडियस कितना आर टू और एंगल कितना पाई, क्योंकि सेमी सर्कल है तो पाई। देन डायरेक्शन, किसका डायरेक्शन, फील्ड का। क्लॉक करंट इज क्लॉकवाइज, दिस इज क्लॉकवाइज राइट, राइट हैंड थंब रूल, फिंगर्स गिव यू डायरेक्शन ऑफ करंट, थंब गिव डायरेक्शन ऑफ गोइंग, हाँ इनसाइड, इट इज गोइंग मेरे राइट हैंड में है ना, तो इनसाइड, अगर लेफ्ट हैंड होता तो, लेकिन रूल कौन सा है राइट हैंड, तो कहाँ जा रहा है इनसाइड, इनसाइड मतलब डॉट की क्रॉस, क्रॉस क्रॉस गोइंग इनसाइड, गुड। देन बी टू, तो जीरो है, बी थ्री, बी थ्री म्यू जीरो बाय फोर पाई आई बाय आर वन, आर वन करेक्ट गुड, और पाई क्योंकि ये भी सेमी सर्कल है, थर्ड पार्ट ऑल्सो सेमी सर्कल अगेन। करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज, फील्ड इनसाइड, मतलब यहां पे आपको चिंता करने की जरूरत ही नहीं है, बोथ द वेक्टर्स आर इन द सेम डायरेक्शन, मतलब यू डोंट हैव टू वरी अबाउट कि B1 बड़ा है या B3 बड़ा है, यहाँ पे आपको वो देखना था क्योंकि यहाँ पे दोनों का डायरेक्शन अपोजिट था, तो हियर नेट फील्ड विल बी डायरेक्टली B1 प्लस B3, B2 B4 इज जीरो, तो ये आ जाएगा आपके पास म्यू जीरो बाय फोर पाई आई बाय आर टू पाई प्लस म्यू जीरो बाय फोर पाई आई बाय आर वन पाई, तो म्यू जीरो वैसे अच्छा है पाई पाई को पहले ही उड़ा दो, तो म्यू जीरो बाय फोर पाई वन बाय आर टू प्लस वन बाय आर वन है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा म्यू जीरो आई बाय फोर आर वन प्लस आर टू अपॉन आर वन इंटू आर टू, ऑप्शन नंबर सी, तो यू हैव ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ रिंग हैविंग n टर्न्स एट अ डिस्टेंस x ऑन इट्स एक्सिस इज प्रोपोर्शनल टू, तो आपको पता होना चाहिए ये तो स्ट्रेट अवे फॉर्मूला था, b इक्वल टू म्यू जीरो बाय, ये बहुत बड़ी बहुत, इट्स सो कंफ्यूजिंग कि जब भी मैं पूछता हूँ रिंग तो यू से फोर पाई, फोर पाई पाई नहीं आता है, रिंग कंप्लीट हो गया मतलब एंगल आपने वहां पे सब्स्टिट्यूट कर दिया तो उसके बाद वो कैंसल होता है, गुड। यहाँ पे टू पाई डालने के बाद ये वन जा और नीचे टू जा, तो यहाँ पे याद रखना इट इज टू। देन जनरल फॉर्मूला अगर याद होगा तो आई, और यहाँ पे रेडियस का स्क्वायर, एक काम करो पहले जो फॉर्म हमने सीखा है उसी फॉर्म में लिखो, बाद में उनके नोटेशन यूज करेंगे, हमने लिखा था रेडियस के लिए a, a स्क्वायर अपॉन x स्क्वायर प्लस a स्क्वायर रेज टू 3 बाय 2 इनटू नंबर ऑफ टर्म्स, सिर्फ इतना ही डिफरेंस है, इन्होंने रेडियस को बोला है r, ओके, और हमने r किसको बोला था याद है आपको, हमने यहाँ पे ये p पॉइंट पे x डिस्टेंस पे आपको फील्ड फाइंड करना था, रेडियस था a और यहां से ये डिस्टेंस को स्मॉल r हुआ था, इन्होंने सिर्फ लूप के रेडियस को a की जगह पे बोला है r, तो दैट इज why ऑलवेज राइट डाउन द फॉर्मूला दैट यू रिमेम्बर इन योर नोटेशन एंड देन रिप्लेस a की जगह पे r एंड r राइट, और क्या पूछा है प्रोपोर्शनल टू म्यू जीरो कांस्टेंट, टू कांस्टेंट, आई कांस्टेंट, देयरफॉर बी इज प्रोपोर्शनल टू, ये कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, इसको हटा के मैं लिखूंगा प्रोपोर्शनलिटी, इट इज प्रोपोर्शनल टू एन आर स्क्वायर अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर रेज टू थ्री बाय टू, ऑप्शन नंबर सी, डन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, टू कॉन्सेंट्रिक कोप्लेनर सर्कुलर लूप्स ऑफ रेडियस आर1 एंड आर2। कॉन्सेंट्रिक मतलब सेम सेंटर, कोप्लेनर मतलब सेम प्लेन, तो यू हैव टू कॉन्सेंट्रिक कोप्लेनर। ऐसा है, आपके पास दो सर्कुलर लूप है जिन दोनों का सेंटर है सेम और दोनों एक ही प्लेन में, मतलब दोनों एक्स वाई, ऐसा नहीं है कि एक यहाँ पे एक बाहर आ रहा, तो दे आर इन द सेम। वैसा भी करेंगे, वी विल ऑल्सो डू दैट, वन इज इन एक्स वाई अदर इज हियर, ओके वाई जेड, वो हम बाद में करेंगे। रेडियस है R1 एंड R2, सो यू हैव रेडियस R1 एंड यू हैव रेडियस R2, ओके। कैरी करंट ऑफ रिस्पेक्टिवली I1 एंड I2 इन अपोजिट डायरेक्शन, वन इज क्लॉकवाइज अदर इज एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ जो करंट है I1, दिस इज क्लॉकवाइज, एंड हियर यू हैव करंट I2 इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। द मैग्नेटिक इंडक्शन एट द सेंटर ऑफ द लूप, ये दिस इज इंपॉर्टेंट, द मैग्नेटिक इंडक्शन एट द सेंटर ऑफ द लूप्स, लूप्स मतलब दोनों का मिला के, इज हाफ दैट ड्यू टू I1 अलोन। मतलब नेट मैग्नेटिक इंडक्शन एट द सेंटर इज हाफ ऑफ ड्यू टू I1। तो इस स्टेटमेंट का मतलब नहीं समझा तो क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं होगा आपका। द मैग्नेटिक इंडक्शन एट द सेंटर ऑफ द लूप्स मतलब नेट, तो नेट नेट मैग्नेटिक इंडक्शन इज हाफ ड्यू टू I1। मैं मान लेता हूं I1 का है B1, तो पहला जो लूप है उसने कितना इंडक्शन जनरेट किया, B1, कहां पे, सेंटर ऑफ द लूप पे, ओके। सो सेंटर ऑफ द लूप पे, तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन नेट मैग्नेटिक इंडक्शन इज हाफ ऑफ B1। गुड, इफ R2 इज 2R1 द वैल्यू ऑफ I2 बाय I1 इज, तो इक्वेशन नंबर 1, बी नेट फाइंड करना है तो पहले B1 फाइंड करना है और B2 फाइंड करना है और दोनों का डायरेक्शन देखना है। अब तो पता होना चाहिए म्यू जीरो आई और ये 2 और यहाँ पे R1, ये I1, सीधा सीधा सर्कल ऊपर 1 नीचे 2, म्यू 0/4 पाई I/R × 2 पाई। मैंने आपको बताया भी था स्ट्रेट वायर के साथ कंपेयर करके भी बताया था, मैंने बताया था लॉन्ग स्ट्रेट वायर में जब आप मैग्नेटिक इंडक्शन फाइंड करते हो एट पॉइंट ए, आप लिखते हो म्यू 0/4 पाई 2 I/A। जब सर्कुलर लूप पे फाइंड करते हो तो नीचे पाई नहीं आता है, तो नीचे आ जाएगा सिर्फ 4 और इधर आएगा 2 I/A। यहाँ पे ए है रेडियस, ये 1 था और ये 2 था, मतलब 2 I/ म्यू 0 I/2 times ऑफ रेडियस। तो सर्कल के सेंटर पे कितना, म्यू 0 I/2 times ऑफ रेडियस, म्यू 0 I/2 times ऑफ, रिपीट आफ्टर मी, म्यू 0 I/2R, म्यू 0 2R, तो पहले का कितना, म्यू 0 I/1/2R1। गुड, अब डायरेक्शन डायरेक्शन क्लॉकवाइज, हाँ अभी दिस इज व्हाट आई वांट, क्लॉकवाइज सुनते ही इनसाइड, एंटी क्लॉकवाइज सुनते ही आउटसाइड, वेरी गुड। इनसाइड इज क्रॉस एंड B2 विल बी म्यू 0/2 I/2 / R2 डॉट, बिकॉज डॉट इज कमिंग आउट। इसके बाद आपको पता होना चाहिए किसका फील्ड ज्यादा, क्योंकि दोनों में से बड़ा कौन सा, पता होना चाहिए क्योंकि डायरेक्शन आर अपोजिट, अपोजिट डायरेक्शन मतलब सब्ट्रैक्शन, जिसका रेडियस कम उसका फील्ड ज्यादा, क्योंकि बी इज म्यू 0 I/2R इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेडियस, जिसका रेडियस कम, रेडियस कम किसका है, R1, राइट। बट यू कैन से बट R1 इज लेस देन R2, देयरफॉर B1 इज ग्रेटर देन B2 एंड देयरफॉर B net विल बी B1 - B2। इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2, और इसको सॉल्व करेंगे B1 माइनस, अच्छा इक्वेशन नंबर 3 बोल लेते हैं, इक्वेशन 3,
इक्वेशन नंबर थ्री। अब इक्वेशन थ्री और इक्वेशन टू का इंफॉर्मेशन सब्स्टिट्यूट करेंगे वन में, देयरफॉर एक काम करो, इक्वेशन वन बिकम्स व्हाट इज बी नेट, बी वन माइनस बी टू, एंड दिस इज बी वन बाय टू, वेरी गुड। तो दिस इज इक्वल टू बी वन माइनस बी वन बाय टू इक्वल टू बी टू, तो दिस इज बी वन बाय टू, क्योंकि वन माइनस हाफ इज हाफ, इक्वल टू बी टू, गुड। डू यू नो वॉट इज बी वन एंड बी टू? यस, यू नो वॉट इज बी वन, म्यू जीरो बाय टू आई वन बाय आर वन, बराबर, करेक्ट, इक्वल टू बी टू, बी टू इज म्यू जीरो बाय टू आई टू बाय आर टू, वेरी गुड, कैंसल कैंसल, 1 by 2 I 1 by R1 equal to I 2 2 times of R1, क्योंकि R2 is 2 times of R1, cancel cancel, I1 equal to I2, तो so ratio is 1, अगर I1 equal to I2 है तो I2 by I1 1 है, मतलब option number D, very good। Next question, मैग्नेटिक फील्ड एट टू पॉइंट ऑन द एक्सिस ऑफ सर्क्यूलर कॉइल एट अ डिस्टेंस ऑफ 0.05 मीटर एंड 0.2 मीटर फ्रॉम द सेंटर आर इन द रेशियो 8:1, द रेडियस ऑफ द कॉइल इज। सबसे पहला, अभी अभी हमने एक फॉर्मूला देखा, ये लगने वाला है, दिस इज नथिंग बट मैग्नेटिक इंडक्शन एट एक्सिस एट अ पॉइंट एक्स, राइट, एंड विद रेडियस आर। Only thing is, ये हम आपके पास एक कॉइल है, let us take a coil, so you have a coil, सिर्फ confusion कहाँ होता है और वो नहीं करना है, you don't have to get confused here, coil है, एक ही coil है, और एक ही coil है तो current भी एक ही होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि एक ही coil में से I1 भी I2, current is the same, only thing is you have two points, P1 and P2. Let us say P1 is at a distance of X1, P2 is at a distance of X2. आपको इन दो पॉइंट्स पे, इन दो पॉइंट्स का डिस्टेंस भी दिया है 0.05 मीटर एंड 0.2 मीटर। इन दो पॉइंट्स पे जो रेशो आ रहा है मैग्नेटिक फील्ड का वो 8:1 है, मतलब B1 by B2 is nothing but 8. But you just saw B1, मतलब B is proportional to R square upon X square plus R square raised to 3/2 or N, right? But what you know is, but B is equal to, मैं पूरा लिख देता हूँ पहले, mu 0 by 2 I N R square upon X square plus R square raised to 3/2, बराबर, mu 0 constant, 2 constant, current constant, the coil is the same, N सेम कॉइल है तो अगर वन टर्न होगा तो वन टू होगा तो टू टेन होगा तो टेन, मतलब एन इज कॉन्स्टेंट, आर कॉन्स्टेंट, क्यू आर कॉन्स्टेंट, क्योंकि कॉइल इज सेम, तो बी इज जस्ट प्रोपोर्शनल टू डिनोमिनेटर, सो देयरफॉर बी इज प्रोपोर्शनल टू वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर रेज टू 3/2, देयरफॉर यू विल से बी वन बाय बी टू इक्वल टू, इनवर्स प्रोपोर्शनल है तो ये आएगा x2 square plus r, r2 मत लिखना, coil is the same, upon x1 square plus r का square raised to 3/2, but b1 by b2 from equation number 1 is 8, therefore from 1 and 2, therefore from equation number 1 and 2, you will have x2 square plus r square raised to 3/2, upon x1 square plus r square raised to 3/2 equal to 8. दोनों का पावर 3/2, 3/2, और बिकॉज आई एम लिटिल लेजी, मैं अगला स्टेप नहीं लिखूंगा अलग से, तो वॉट आई विल डू इज, मैं दोनों के दोनों को कॉमन ब्रैकेट दे के रेस टू 3/2 कर दूंगा, राइट। अब अगर यहाँ पे 3/2 है और ये हटाना है तो रेस टू 2/3 ऑन
both sides. So what I will do is, सबसे पहले I will take this, copy it, keep it here. Now, अब 8 की जगह पे I can write 8 as 2 का cube. So 2 का cube. इसके बाद ये जो पावर में 3/2 है मुझे नहीं चाहिए. अगर नहीं चाहिए तो फिर आप क्या करोगे, आप यहाँ पे वोल पूरे के पूरे पावर में दोनों साइड पे यू कैनॉट डू ओनली ऑन द वन साइड, दोनों साइड रेज टू 2/3 करोगे, क्योंकि 2/3 करने से ये थ्री ये टू कैंसल, दोनों साइड पे करना पड़ेगा 2/3, तो ये और ये भी कैंसल, तो 4 आ गया. तो राइट हैंड साइड में आ गया 4, और लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास बचा है x2² + r² / x1² + r² तो x2² + r² / x1² + r² = 4. Therefore, x2² + r² = 4x1² + 4r². इसको यहां शिफ्ट करो, उसको वहां शिफ्ट करो, x2² - 4x1² - 4r² - r². Therefore, x2, do you remember x2 was 0.2, मतलब 2×10⁻¹⁴. Do you remember this was 5×10⁻², 0.05, इसका square equal to 3r². Good. So this is 4×10⁻²-4. This is 25×10⁻⁴ equal to 3r². Therefore, 4×10⁻²-100. 100, और ये 10⁻¹. एक छोटी सी गलती होती है, नॉट बिकॉज ऑफ यू बट बिकॉज ऑफ टाइम लिमिटेशन. समटाइम्स व्हाट स्टूडेंट डू इज 4, 5, 25 = 100, और ये प्लस समझ के वापस एक बार 4 लिख देते. ऐसा किया तो ये 4×10⁻², ये 4×10⁻², 0. 0 रेडियस ऑफ द कॉइल इज 0. अच्छा, सो यू डोंट हैव टू डू दिस, सो बी केयरफुल हियर, ये मल्टीप्लीकेशन है, तो डोंट डू दैट अगेन. तो ये आ गया आपका 3r². बाय द वे, 100×10⁻⁴ इज 10⁻². ये कितना है? 4×10⁻², ये कितना है? 10⁻². 4×10⁻², में से एक बार 10⁻², गया तो 3 बचेगा. आ रहा समझ में? 4×10⁻², 4×10⁻², −10⁻², क्योंकि 10⁻+2 और −4, 10⁻−2, 3r². 4 में से एक गया तो 3 बचा, तो 3×10⁻², 3r², कैंसल. तो r² = 10⁻², मतलब r = 10⁻¹, मतलब कितना? 0.1 meter. है क्या ऑप्शन नंबर बी? ऑप्शन बी. नेक्स्ट क्वेश्चन, रिलेटिवली सिंपलर क्वेश्चन. डायमेंशंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी बी इज, अभी 2-3 तरीके से सॉल्व होता है क्वेश्चन. You can use any of the formula which has magnetic field, जैसे B = μ₀ ni, or you can use force due to magnetic field. You याद होगा, force or force due to magnetic field on a current in a conductor is bill sin theta. So you can say BIL is force. Sin theta is a number, तो वो मैं लिख नहीं रहा हूँ वहाँ पे. Sin of any angle is a number. आपको क्या find करना है? Dimensions of B. So B = F/IL. So dimensions of B, मतलब dimensions of force, dimensions of current and dimensions of length. तो force का dimensions m1 l1, mass into acceleration होता है, m1 l1 t-2. वैसे m1 l2 t-2 किसके dimensions होते हैं? एनर्जी के. किसके? एनर्जी के. याद रखना, ये और ये कैंसल, ये आई ऊपर गया, मतलब m1 i-1 एंड t-2,
अभी कहीं कहीं पे कोई कोई बुक्स में करंट के लिए ए यूज करते हैं, एम्पियर इसके लिए ए यूज करते हैं, हमने क्या यूज किया आई, तो एम वन ए माइनस वन टी माइनस टू, ऑप्शन नंबर बी। सो दैट्स इट फॉर टुडे, वी विल स्टॉप एट दिस क्वेश्चन।